विशेष ध्यान देवे। यदि बेवजह कोई भी व्यक्ति घर से बाहर निकलता है तो उसके 11,000 रुपए का जुर्माना वसूला जाएगा। शहरों से होते हुए कोरोना अब ग्रामीण इलाकों में भी दाखिल हो चुका है। इसे लेकर सीएम गहलोत भी चिंता जता चुके हैं। अगर चेन टूटी नहीं तो चाहे हम कितनी मिस्टी कर लें, कुछ भी कर लें, कुछ नहीं होने वाला है। बड़ा घातक मामला है, ग्रामीण तक पहुंच चुका है, युवाओं तक पहुंच चुका है। लेकिन अब भी लोग नियमों की अनदेखी कर रहे हैं। ऐसे में सरपंचों ने अपने ही स्तर पर कर्फ्यू लगा दिया है और समझाइश के बाद अब लोगों को चेताया जा रहा है कि बाहर निकले तो जुर्माना देना होगा। किया जाता है कि सभी अपने अपने घरों में रहे, कोई भी 2 बजे बाहर न निकले, घरों में रहे, सुरक्षित रहे। नागौर से लगे 3 गांवों बडू, जंजीला और हरनवा में बीते 15 दिनों में 49 मौतें हो चुकी हैं। स्वास्थ्य सुविधा के नाम पर झोला छाप डॉक्टर्स हैं। निजी अस्पताल में गरीब जा नहीं सकते। ऐसे में ये समय बेहद चिंताजनक है। अब जरूरत है तो स्वास्थ्य व्यवस्थाओं को सुदृढ़ करके इन ग्रामीणों की जान बचाने की।